तो फ्रेंड्स अभी आया हूँ मैं एक सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन बनाने। प्रॉब्लम कस्टमर का ये था कि कपड़ा धोते टाइम एबनॉर्मल साउंड कर रहा था। आप भी वीडियो में देख सकते हैं किस तरह का आवाज कर रहा है इसको रोटेट करने। ये प्रॉब्लम डायरेक्टली इंडिकेट करता है कि गियर बॉक्स इसका खराब हो चुका है। ये एक सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन था इंटेक्स। ज्यादातर सेमी ऑटोमेटिक में ये प्रॉब्लम आता है जब पानी कम रहता है और कपड़ा ज्यादा लोड रहता है। तो इस प्रॉब्लम को क्लियर करने के लिए हम लोग को वॉशिंग मशीन खोलना पड़ेगा। सबसे पहले हम लोग पल्सेटर को खोल लेते हैं। पल्सेटर जब खोलने गया तो वहाँ देखा कि स्क्रू बहुत आसानी से खुल रहा है, ये क्योंकि पहले से खुला हुआ है और कस्टमर इसको साफ करके रखा हुआ है। तो दोस्तों जब कोई पुराना मशीन हो तो उसमें पल्सेटर खोलना बहुत ही मुश्किल भरा बात होता है, लेकिन ये पहले से खुला हुआ बोल के आसानी से हम लोग खोल सके और खोल दिए। पल्सेटर खोलने के बाद अभी टाइम है हम लोग को वॉशिंग मशीन खोलने का। तो दोस्तों वॉशिंग मशीन खोलने के लिए जहाँ मार्किंग मिल रहा है उस जगह पर स्क्रू आपको नजर आएगा, वो सबको पहले स्क्रू को खोल लेना पड़ेगा। ज्यादातर स्क्रू इसमें सड़ा हुआ। वॉशिंग मशीन बनाने का सबसे बड़ा झमेला रहता है दोस्तों जब स्क्रू सब सड़ जाता है और खुलता नहीं है। तब ये सबको आसानी से खोलने के लिए आपको सोल्डरिंग आयरन का इस्तेमाल करना होगा। अपने सोल्डरिंग आयरन का मदद लेके आप आसानी से खोल सकते हैं। सोल्डरिंग आयरन से आपको स्क्रू को हिट कर देना होगा। बाहर बॉडी से सारा स्क्रू खोलने के बाद अब बारी आता है स्पिन पुल्ली खोलने का। स्पिन पुल्ली को देखा तो उसका शाफ्ट पूरा जाम हो चुका था बफर के साथ, तो इसको हम लोग WD-40 का यहाँ इस्तेमाल करेंगे क्योंकि हम लोग बैग में रखते ही हैं। आखिरकार दोस्तों WD-40 का इस्तेमाल करने के बाद ठोक पीट के इसको निकाल ही दिए, इसका शाफ्ट से पुल्ली को अलग कर दिए। इसके बाद दोस्तों हम लोग का काम रहता है कि जितना केबल लटका रहता है ऊपर से उसको हम लोग को अलग करना पड़ेगा। ऊपर बॉडी से जैसे ब्रेक का केबल आता है और ड्रेन का केबल आता है, ये दोनों को हम लोग को निकाल देना पड़ेगा ताकि हम लोग आसानी से दोनों सिस्टम को अलग कर सकें। इसके बाद हम लोग गियर बॉक्स का सारा स्क्रू खोलने के बाद गियर बॉक्स को कोशिश कर रहे हैं निकालने का। कोई सिस्टम में बहुत ज़्यादा बुरा फंसा रहता है गियर बॉक्स, इसको हम लोग निकाल लिए। तो इसके बाद बारी आता है कि नया गियर बॉक्स लगाने का। तो इसमें पहले हम लोग इसका पुल्ली को खोल लेते हैं। पुल्ली को खोलने से क्या होगा फ़ायदा कि हम लोग जल्दी से जल्दी स्क्रू टाइट करने सकेंगे, क्योंकि जगह वहाँ नहीं रहता है कि आप स्क्रू ड्राइवर उसमें अटैच कर सकें। इसके बाद दोस्तों बारी आता है इसको फिट करने का। गियर बॉक्स हम लोग फिटिंग करेंगे, तो फिटिंग करने के लिए फिर गियर बॉक्स का पुल्ली को खोलते हैं। पुल्ली को खोलने के बाद फिर उसका स्क्रू टाइट कर देते हैं गियर बॉक्स को मशीन के साथ, और उसके बाद पुल्ली को फिर से टाइट करते हैं। अब दोस्तों गियर बॉक्स फिटिंग हो चुका। फिटिंग होने के बाद इसको ट्रायल लिया जाएगा कि कैसा चल रहा है। तो यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल नॉइज फ्री चल रहा है, एकदम जो घर घर का आवाज़ आ रहा था वो नहीं आ रहा। हम लोग भी तो दोस्तों अभी थोड़ा बैलेंस चेक कर लेते हैं कि कहीं कुछ ट्रबल तो नहीं है, बेल्ट वगैरह से परेशानी नहीं है, नहीं बिल्कुल फ्री चल रहा है। और साथ ही साथ कस्टमर का स्पिन भी बन गया। स्पिन बनने का कारण है कि वो शाफ्ट जो जाम था बफर के साथ लटका हुआ था, WD-40 लगाने के बाद वो क्लियर हो गया और कस्टमर भी खुश हो गया कि उसका स्पिन भी चालू हो गया जो इतना दिनों से बंद था, जाम था। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियो के लिए पेज को फॉलो करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगला वीडियो कुछ नया टॉपिक लेके, और आज के लिए इतना ही। वीडियो पे बने रहने के लिए सभी का धन्यवाद।